तो मेरे दोस्त, आज है संडे। संडे मतलब नाश्ते का दिन, और नाश्ता तो बाहर करना ही पड़ेगा, परंपरा को आगे बढ़ाना ही पड़ेगा। तो आमिर भाई को लेके मैं निकल गया हमें एक अच्छी जगह खाना तलाश करने। नासिक में हो संडे तो मिसल का दिन, ये तो फिक्स रहता है। नासिक में हो और संडे को मिसल ना खाओ तो आप नासिककर हो ही नहीं सकते। तो जल्दी जल्दी पहुंच गए अपन विठला मिसल, मेरे लाइफ की सबसे बेस्ट स्पॉट, मिसल के लिए भी और एक्टिविटीज करने के लिए भी। यहाँ आके फिर मैंने किसी चीज को देखा और मुझे मेरे एक्स की याद आ गई, वो भी इतनी ही जहरीली थी। कुछ मेरे जैसे मासूम भी थे जानवर, शक्ल भले ही मिलती ना हो लेकिन बिहेवियर जरूर मिलता था हमारा। मैं खेलता हूँ इन जानवरों के साथ। आप मोर वीडियोस के लिए फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।